إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي هر قسم کی تعریف اس رب العالمین کے لیے ہے جس رب نے ہم تمام لوگوں کو اسلام کے ذریعے عزت بخشی ہے اور اپنی نعمتیں ہم پر تمام کر دی اور اللہ تبارک و تعالی نے ہماری زندگی گزارنے کے لیے اسلامی نظام کو پسند کیا ہے درود سلام کا تحفہ اشرف الانبیاء خاتم الرسل امام المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے آل پر آپ کے اصحاب پر ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الکہف کی آیت کریمہ کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا پڑھا کہ فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا کچھ ایسے لوگ ہوں گے ان کے خاتے میں تو اعمال بہت ہوں گے لیکن ان کے اعمال قبول ہونے کو تو چھوڑو ان کے اعمال کا وزن بھی نہیں کیا جائے گا ہبا ام منصورا ریزہ ریزہ گرد غبار بنا کر اڑا دیا جائے گا دوستو اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام لوگوں کو بڑا صاف اور پاکیزہ دین دستور دیا ہے لیکن افسوس اسلام کے بہت سارے نام لیواؤں نے اپنی خواہشات کو سامنے رکھ کر یا دنیا یا شیطانوں کی چال میں آ کر اس طریقے سے بدعات کو اسلام کے اندر داخل کرنے کی کوشش کی کہ اسلام کا چہرہ مسخ ہو کر رہ گیا آج ایک آدمی کو مشکل ہو گیا ہے کہ صحیح دین کیا ہے صحیح اسلام کیا ہے جہاں بہت ساری بدعات پیدا کی گئی اسلام کی صورت کو مسخ کرنے کے لیے اس کے صاف ستھرے چہرے کو بگاڑنے کے لیے وہیں پر جو اسلامی مہینے ہیں آپ دیکھیں گے تقریباً مہینوں میں کوئی نہ کوئی بدعات خرافات ہے ہر مہینے میں لیکن سب سے بڑھ کر ہم دیکھتے ہیں اگر کسی مہینے میں بدعات ہے رسم و رواج ہے تو وہ رجب کا مہینہ ہے آج جمادی الثانی کی
29 तारीख है, यानी इस्लामी साल का छठवां महीने की 29 तारीख। 29 का भी महीना होता है, 30 का भी महीना होता है। अगर 29 का महीना हुआ ये छठवां, तो समझ लीजिए सूरज डूबते ही सातवां महीना शुरू हो जाएगा, जिसको रजब के नाम से हम जानते हैं। इसकी फजीलत के लिए सिर्फ इतना ही काफी है, कुरान ने कहा अरबातुन हुरुम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम फला तज़लिमु फीहिन अनफुसकुम वक़ातिल मुशरिकीन काफ़ा कमा युक़ातिलूनकुम काफ़तन वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। अल्लाह ने साल में 12 महीने बनाए, जब आसमान जमीन को बनाया जभी, और उन 12 महीनों में से 4 महीने इज्जत वाले, अदब वाले, इहतराम वाले मुकर्रर किए। 3 महीने तो लगातार यके बाद दिगरे हैं, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम, लेकिन फिर उसके बाद चौथा महीना जो है हुरुम का, इज्जत का, इहतराम का, वो रजब है। रजब के माने होते हैं लुगवी इज्जत के एहतराम की। जमाने जाहिलियत के मुशरिकीन और काफिरीन भी इन 4 महीनों की इज्जत करते थे, लेकिन इन 4 महीनों से में सबसे ज्यादा इज्जत एहतराम अगर किसी महीने का करते थे तो वो रजब का महीना है, क्योंकि ये 29-30 दिन का, बाकी वो 3 महीने लगातार रहते थे। और लेकिन हम देखते हैं कि आज इसके अंदर बहुत सारी बिदआत को दाखिल कर दिया गया है, लेकिन अल्लाह की कसम कुरान से, हदीस से, सहाबा इकराम, मुहद्दिसीन से, ऐसा कोई अमल, ऐसी कोई चीज साबित नहीं है। सब के सब बिदआत और खुराफात हैं, इस्लाम को बर्बाद करने वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह जासिया के अंदर साफ तौर पर कहा अपने नबी को मुखातब करके, ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع هوى الذين لا يعلمون। ऐ नबी, आपको रब्बुल आलमीन ने वाज़े राह पर लगा दिया है, फत्तबिहा, तो इसी राह पर चलते रहिए, वला तत्तबि हवा अल्लदीन, और खबरदार जो लोग ख्वाहिशों के पीछे पड़े हैं ऐसे लोगों की इत्तबा और पैरवी नहीं करना, वला तत्तबि हवा अल्लदीन ला यालमून। बड़ी सख्ती से अल्लाह ने नबी को मना करने के साथ साथ गोया नबी के उम्मत को मना कर रहा है, जो वाज़े तौर पर तुम्हें कुरान व हदीस में मिल जाए वही तुम्हारा अकीदा होना चाहिए, वही तुम्हारा अमल होना चाहिए। ख्वाहिशात के पीछे पड़कर जो इस्लाम के नाम पर बहुत सारी चीजें लोगों ने गढ़ा और दाखिल किया, खबरदार उनकी इत्तबा ना हो, उनकी पैरवी ना हो, उनके नक्शे कदम पर ना चलो, उनके मामलात और उनके आमाल और उनके रस्म रवाज उनके महाफिल में शामिल ना हो। चुनांचे चंद रसूम का हम जिक्र करेंगे। वैसे बहुत सारी चीजें हैं इस महीने के अंदर जो मुख्तसर वक्त में गिनाना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। रजब का महीना शुरू होगा सूरज डूबते ही आज या कल। इस महीने की ताजीम एहतराम और दिनों के बनिस्बत ज्यादा होना चाहिए। अब जो लोग ख्वाहिशात के पीछे पड़े उन्होंने बहुत सारे आमाल इसके अंदर गढ़े हैं। लोग फराइज की पाबंदी तो भूल जाते हैं, लेकिन ये शिरकिया उमूर की पाबंदी बड़े अच्छे अंदाज में निभाया करते हैं। उसमें से एक काम है सलातुर रगाइब, रगाइब की नमाज।
ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वफात के तकरीबन 490 साल के बाद शुरू हुई सलातुल रगाए, 490 साल के बाद दीन रब ने नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर मुकम्मल कर दिया और कहा अपनी नियामतें हमने तमाम कर दी है। इसकी फजीलत बयान की जाती है और इसके नमाज का तरीका। यह कब पढ़ा जाता है? रजब के महीना जब शुरू होता है तो उस महीने में पहली जुमेरात जो आती है, यानी अब इसके बाद जो जुमेरात आएगी रजब की पहली जुमेरात होगी। जुमेरात को रोजा रखा जाता है और फिर जब जुमेरात की रात गुजर जाती है मगरिब की नमाज के बाद और ईशा से पहले, इन दोनों नमाजों के दरमियान सलातुल रगाइब दो दो रकात करके लोग 12 रकात पढ़ते हैं। उसका अंदाज, उसका तरीका क्या है? यह है कि सूरह फातिहा पढ़ेंगे, फिर 3 मर्तबा सूरह कद्र, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल कद्र, फिर 12 मर्तबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेंगे। इस तरीके से 2 रकात के इख्तिताम पर अब 70 मर्तबा अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मदिन नबीयिल उम्मी व आली पढ़ेंगे 70 बार इख्तिताम पर, और फिर उसके बाद सजदा 2 करेंगे। दोनों सजदे में सुब्बुहन कुद्दूस रब्बुल मलाइकत वर रूह 70 बार, और फिर 70 बार पढ़ेंगे तजावसु अम्मा अन्नक तालम अजीजुल आजम, 70 बार पढ़ेंगे। फिर दूसरे सजदे में भी फिर सलाम फेरेंगे। इस तरीके से 12 रकात नमाज पढ़ते हैं और फिर फजीलत बयान की जाती है। अगर कोई शख्स ये सलातुल रगाइब पढ़ लेता है तो उसकी सारी हाजात जरूरियात दुनिया और आखिरत की अल्लाह पूरी कर देता है, एक फजीलत। और दूसरी फजीलत, मैदाने महशर में उसके खानदान के 70 लोगों के हक में सिफारिश की इजाजत रब देगा। और तीसरे, जब ऐसा शख्स मरगा लोग कब्र में दफना देंगे तो अब ये खूबसूरत इंसानी शक्ल में साहिब कब्र के कब्र में आएगा और मरने वाला कहेगा अरे इतना खूबसूरत इंसान मैंने देखा नहीं, तू है कौन? तो कहेगी जो तुमने रजब के पहले जुमे के शब को सलातुल रगाइब नमाज पढ़ा था वही मैं हूं, आज तुझे मैं अजाब से बचाने आए हूं और आज हमने तुझको अदाब कब्र से बचा लिया। जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सोने से पहले जो शख्स सूरे मुंजिया यानी नजात देने वाली सूरत जिसके अंदर 30 आयतें हैं पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला मरने के बाद उसको अदाब कब्र से महफूज रखेगा। सही हदीस यह है सूरे मुल्क पढ़ने की। लेकिन यहां ये बयान किया जा रहा है तीसरे, और फिर चौथी फजीलत यह बयान की जाती है कि मैदाने महशर कायम होगा तो मैं तेरे लिए साया डाल दूंगी। ये हालांकि आप देखेंगे सही हदीस की किताब में यह हदीस आपको नहीं मिलेगी। अल्लामा इब्न जौजी रहमतुल्लाह अलैह, हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह वगैरह अल मौसूआत के अंदर लिखते हैं कि यह हदीस एकदम मनगढ़ंत है, मौजू है, झूठी है, राफिजियों ने शियों ने इसको गढ़ा और फिर मुसलमानों के दरमियान दाखिल कर दिया है। दीन से, इस्लाम से, शरीयत से इसका कोई वास्ता नहीं। अगर कोई शख्स दीन समझ के पढ़ता है तो बजाय सवाब के उसके लिए आदाब का जरिया बनेगा। कुरान कहता है आमिलतु नासिबा तस्ला नारन आमिया, कितने ऐसे लोग होंगे अमल करते करते कमर झुक गई होगी तो उसको अच्छा अमल समझेंगे लेकिन वही अमल उनके लिए दोजख में जाने का जरिया बन जाएगा।
ये वो अमल है जिसके बारे में अल्लाह ने कहा फला नुकीम लहुम यौमल कियामति वसना। एक ये बिदअत है दोस्तों, अपनी ईमान की हिफाजत करो। नंबर दो, इसी तरीके से इसी महीने के 22 तारीख यानी 22 रजब को कूड़ा भरने की रस्म होती है। वो क्या है, कब से तकरीबन 100 साल हो गया होगा, 1900 में इसकी इब्तिदा हुई है हिंदुस्तान के अंदर। हालांकि ये बहुत घिनौना अमल है, बहुत घिनौनी रस्म है दोस्तों। सीना दिल कांप जाता है अगर सोचो, एक मुसलमान इस रस्म के बारे में सोच नहीं सकता। अगर मिटाने की जुरात नहीं है तो अल्लाह की कसम उसका नाम लेना गवारा नहीं करेगा। और जो लोग करते हैं और शामिल होते हैं उनसे ताल्लुक नहीं करे कायम रखेगा। अब ये चीज असल में राफिजियों ने शुरू की है, ये रजब के कूड़े कैसे, जाहिर तो ये किया जाता है जाफर सादिक के नाम पे नियाज है उनके इसाले सवाब की। लेकिन 22 रजब को न जाफर सादिक की पैदाइश हुई और न मौत हुई, बल्कि 22 रजब को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के एक जलील कद्र सहाबी मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने कहा था अल्लाहुम अहदी महदिया, अल्लाह हिदायत और इनके जरिए से लोगों को हिदायत देना। ये प्यारी दुआ मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के हक में नबी ने की थी और इनको उस जमात में शामिल हो किया था। उन सहाबियों में जब वही का नुज़ूल होता था जिब्रील अमी हुक्म लेके आते थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहते लिखो, उन लिखने वालों में मुआविया रजी अल्लाह तआला का नाम दूसरे नंबर पे रहता था, डायरेक्ट वही लिखा करते थे। ये मकाम ये मर्तबा, ये नबी अलैहिस्सलाम के साले थे, ये नबी अलैहिस्सलाम की प्यारी बीवी उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा के भाई थे। वजह क्या है, क्यों ये घिनौना अमल किया जाता है। जब उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु को इस्लाम के दुश्मनों ने शहीद कर दिया, उस वक्त इख्तलाफ अफरा तफरी हो गई मुसलमानों में फूट, तो मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का कहना यह था कि ऐ अली आप अमीर हैं। फौरन उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की शहादत का बदला क़िसास लिया जाए, लेकिन हालात ऐसे बिगड़े हुए थे, न इनकी गलती न उनकी गलती, इज्तिहाद था। हमें नबी अलैहिस्सलाम की तामील तालीम यह है कि खामोश रहो ऐसे वक्त में, अल्लाह ने बख्श दिया है इनको। अली रजी अल्लाह तआला की समझ में नहीं आ रहा था कि कौन है, और मुआविया रजी अल्लाह तआला कहते थे कातिलीन को मारो, कत्ल कर दो बदले के तौर पर। ये इख्तलाफ था थोड़ा सा, ये इख्तलाफ था, और बीच में दोनों को मिलने नहीं दिए, ये राफिजी ये शिया इस्लाम के दुश्मन जो जाहिर में मुसलमान थे लेकिन हकीकत में वो यहूदी थे। उन बदबख्तों ने इस्लामी लिबास पहनकर लिबादा ओढ़कर इन दोनों बड़े जल्द कद्र सहाबा के अंदर फूट डाली थी और मिलने नहीं दे रहे थे। और मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु कि जिंदगी में उनके इलाके में कभी कोई शिया राफिजी सबाई सर नहीं उठा सका फितना पैदा करने के लिए, कभी हिम्मत नहीं हुई। इसलिए जब ये जलील कद्र सहाबी वफात पाए तो खुश हो गए राफिजी लोग, अपनी खुशी का इजहार नहीं कर सकते थे, इसलिए घर में बंद अपने आप को बंद करके खाना पकाया जाता था, दावत
चुपके चुपके खामोशी से उड़ाई जाती थी। दम नहीं था कि जाहिर कर दे, वरना इनका कुफर है, इनकी राफिजियत, इनकी शियत जाहिर हो जाएगी। ये और मस्जिद फितना नहीं कर सकते, फूट नहीं डाल सकते मुसलमानों में इसलिए। और यही चीज जो है यहां लखनऊ का 1900 अमीर मीनाई का बेटा रशीद अहमद रामपुर में सबसे पहले एक अफसाना कहानी लिखी जिसको दास्तान अजीब और नियाज नामा का नाम दिया, छोटा सा किताब चा। उसके अंदर जाफर सादिक की तरफ मंसूब करते हुए एक लकड़हारे की कहानी लिखी, और फिर लिखने के बाद उसकी मुराद पूरी होती है। और जाफर सादिक कहते हैं जो शख्स मेरे नाम पर 22 रजब को कूड़े की रस्म करे, दावत खिलाए और फिर उसकी हाजत जरूरत पूरी ना हो तो मेरे दामन को कयामत के दिन पकड़ लेना, अस्तग़फिरुल्लाह। वो तो बुजुर्ग थे, उनकी तो छोड़ो, हम जैसे मामूली इंसान भी इतनी बड़ी जहालत की बात कर सकता नहीं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर वालों का नाम ले लेकर कहा था, खासकर अपने लख्त जिगर फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को, जो मांगना है मांग लो, कयामत के दिन मैं तुम्हारे कुछ काम आ सकता नहीं। तो जब नबी रहमत सबसे बुजुर्ग हस्ती ये कह दे तो दूसरों का फिर कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इस तरीके से कहानी गढ़ कर उस शख्स ने दोबारा हिंदुस्तान के अंदर ये रजब के कूड़े की रस्म की ऐजाद की, इस बिदात और इस शिर्क किया। और आज भी ये घरों में चुपके ही चुपके किया जाता है, ऐलानिया तौर पर किया नहीं जाता, शियत इनके अंदर भरी है दोस्तों। यह है रजब 22 रजब के कूड़े की तारीख दोस्तों। अगर कोई शख्स यह रस्म अदा करता है या इसमें शामिल होता है या इसको बुरा नहीं समझता या इसकी मुखालफत नहीं करता तो रब्बे काबा की कसम गोया वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की मौत पर, उनके घर वालों के गम पर यह खुशियां मनाकर अपने ईमान को जाए और बर्बाद कर रहा है। मोमिन जो होता है लाजिम वाजिब है उसके दिल में नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा की मोहब्बत, उसकी इज्जत, उसका एहतराम और उसका अदब, उसके लिए दुआएं करना। रब ने फरमाया था रब्बना फिर लना वली इख्वानिन अल्लज़ीन सबकूना बिल ईमान, लाजिम कर दिया गया हम उनकी इज्जत करें, एहतराम करें, मोहब्बत करें, उनके लिए दुआए रहमत मगफरत करें। उल्टा अगर हम उनकी मौत की खुशी मनाते हैं ऐसे घिनौने चीजों में मुलव्वस होकर तो हमारा ईमान अल्लाह जाय कर देता है। ये ख्वाहिशात के पीछे पड़ने वाले इस अमल को एजाज किए हैं। और कुरान ने कहा सुम जअल्लाक अला शरीअति मिनल अमर फत्तबिअहा वला तत्तबिअहवा अल्लज़ीना ला यअलमून, ख्वाहिशात के पीछे जो पड़े हैं खबरदार उनकी पैरवी इत्तबा न करना। ये दूसरा घिनौना अमल है दोस्तों जो ईमान को जाय कर देता है। तीसरा जश्न मेराज, इस महीने की 27 रजब को महफिलें मुनाकिद की जाती हैं, घर को, कब्रिस्तान को, मसाजिद को रोशन किया जाता है, चिरागा किया जाता है और फिर तकारीर होती है, इसरा का वाकया, मेराज का वाकया, बढ़ा हुआ, इजाफा, ज्यादती, ऐसे वाकयात का सही हदीसों से कोई ताल्लुक भी नहीं है उन चीजों को बयान किया जाता है और इसको सवाब का काम समझा जाता है। सबसे पहले यह बात जहन में बिठा लो, मेराज नबूवत के किस साल हुई और किस महीने में हुई, किस तारीख को हुई, इसके अंदर बहुत बड़ा इख्तिलाफ है।
बहुत इख्तलाफ है कि नबूवत के किस साल हुई, दसवें साल हुई, ग्यारहवें साल हुई, बारहवें साल हुई, और किस महीने में हुई, रमजान में हुई, रबीउल अव्वल में हुई या कि रजब में हुई। तारीख तो बात की बात है, कहीं भी सही हदीस से इसका सबूत नहीं मिलता। चलो थोड़ी देर के लिए हम मान ही लें 22 रजब ही को हुई, तो अल्लाह की कसम नबी अलैहिस्सलाम से कोई अमल साबित नहीं है। न कब्रिस्तान जाना है, न मस्जिद में चिरागा करना है, और ना ही मेराज का वाकया, इसरा का वाकया बयान करना है, ना उसके बाद सहाबा इकराम ने कभी किया, कहीं नहीं। ना कोई खास नमाज है, ना कोई खास दुआ है, ना कोई खास रोजा है, ना कोई खास इबादत का सबूत कुरान हदीस से मिलता है। अब अगर कोई शख्स से 27 रजब का अकीदा बना लेता है, अल्लाह के रसूल को मेराज हुई है, तो गोया वो अपने तरफ से मुकर्रर कर रहा है जिस चीज को नबी ने मुतय्यन ना किया, सहाबा ने मुतय्यन ना किया, मुहद्दिसीन ने मुतय्यन ना किया, ये अपने तरफ से नबी की तरफ निस्बत करता है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो शख्स किसी झूठी बात की निस्बत मेरी तरफ करता फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, उसका ठिकाना सीधा दोज़ख है। नबी ने मुकर्रर ना किया तो हम आप कौन होते हैं मुकर्रर? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यह अमाल नहीं किए, सहाबा ना किए, तो हम आप अगर करते हैं तो ये ख्वाहिशात की इत्तबा है। अरअयत मन इत्तखज़ इलाहु हवा, क्या तुमने उसको नहीं देखा जिसने अपने नफ्स को, अपने ख्वाहिश को अपना रब बना लिया है? रब का हुक्म था, शरीयत वासे है, उसी पर चलते चले जाना। लेकिन हम यहां ख्वाहिशों के पीछे पड़कर जो बिदआत को इस्लाम में दाखिल करके सही इस्लाम की सूरत को बिगाड़ने की कोशिश की, उनके ख्वाहिशों के पीछे हम पड़े हुए हैं। दोस्तों अगर इसके पीछे जाते हैं तो हमारे ईमान, हमारे आमाल के जाये होने का डर और खौफ है। अल्लाह ऐसे लोगों को आमिलतुन नासिबा। इसी तरीके से रजबी रोजे हैं, रजबी रोजे, रजब के रोजे भाई, पहली तारीख, दूसरी तारीख, तीसरी तारीख, सातवीं तारीख को रोजा रखा जाता है। इन तारीखों को, तारीख रजब की पहली तारीख को हजारी रोजा, लखी रोजा, मरियमी रोजा, यानी एक रोजा 1000 रोजे का सवाब। एक रोजा रखे 1,00,000 रोजा रखने का, एक रोजा रखे मरियम रजी अल्लाह तआला जो ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम की वालदा मोहतरमा ने रखा था, जितना सवाब इनको मिलेगा। इस तरीके से झूठी अहादीस पर लोगों को अमल कराया जा रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, इसके बरखिलाफ देखेंगे। आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रोजा तो नहीं रखा, इसमें सिर्फ अय्यामे बीज जो रमजान के अलावा बाकी 11 महीने 13, 14, 15 ये 3 रोजा रखते थे आप, वही रोजा इसमें भी रखते, बाकी नहीं। कुछ लोगों ने रखने की ख्वाहिश की तो कहा यह गया इसके बाद शावान का महीना आ रहा उसमें रोजा रख लेना कसरत। और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम कसरत से शावान में रोजा रखते थे। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखा गया कि अगर देख लेते कोई शख्स रजब के महीने में रोजा रख रहा है तो कोड़े से उसको मारते थे जब तक कि वो रोजा तोड़कर कुछ खाने की शुरुआत ना कर देता था। और इस तरीके से मारते थे कि अब पानी गर्म करके सेका देना पड़ता था, इतनी सख्ती से मना करते थे। लेकिन अफसोस आज सवाब बताया जा रहा है रोजा। इसी तरीके से इस रजब की पहली तारीख को अगर कोई शख्स नमाज पढ़ता है, नफिल पढ़ता है, तो उसको कहते थे हजारी नमाज, यानी 2 रकात पढ़ लिए तो 1,000 नमाज पढ़ने का सवाब। और फिर दूसरी तारीख को पढ़े
तो दाऊदी नमाज कहा जाता था। इस तरीके से नमाजों और रोजों के मुख्तलिफ नाम मुकर्रर किए गए, ये सब के सब बिदआत खुराफात है। ऐसे ही जमाने जाहिलियत के अंदर जब इस्लाम नहीं आया था तो अकीदा और फरह का मामला था। क्यों लोग, चार महीना है अदब एहतराम के, तीन महीने में इतनी इज्जत कदर नहीं करते थे, महीने रजब की करते थे। इसके अंदर फरा की रस्म थी। फरा की रस्म यानी जानवर का जो पहला बच्चा होता था, ऊंट या कि बकरी का पहला बच्चा, उसको अपने बुतों के नाम पर जबह करते थे, ये फरा है। और जो जानवर जबह किया जाता था उसको अतीरा कहा जाता था। जैसे हम लोग ईद उल अज़हा को कुर्बानियां देते, वैसे जमाने जाहिलियत में यह कुर्बानी थी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने देखा इस रस्मों को, बिदआत को, खुराफात को। अबू दाऊद और बुखारी की रवायत है, आपने फरमाया ला फरा वला अतीरा, ना फरा है ना अतीरा है इस्लामी, ये जमाने जाहिलियत की रस्म है। तो ये जितने भी चीजें की जा रही है दोस्तों, इस सब के सब बिदआत है, खुराफात है। हमारा और आपका काम है कि हम इन चीजों से लोगों को रोकें और आगाह करें कि इन सारे रस्म रवाज का इस्लाम से कोई ताल्लुक, कोई रिश्ता नहीं है। अगर कोई दाखिल होता है इन चीजों में तो अपने इस्लाम को जाय करता है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ऐसे बिदआत, रस्म रवाज, खुराफात, बिगाड़ से हमारे और हमारे ईमान की इस्लाह फरमाए। कुरान कहता है वला तत्तबी अहवा अल्लदीन, खबरदार, वला तत्तबी अहवा, खबरदार, इत्तबा ना करना ख्वाहिशात के पीछे जो पड़े हैं। बाद जाअका मिनल इल्म, जबकि तुम्हारे पास इल्म आ गया, कुरान आ गया, डायरेक्ट अल्लाह ताला हम लोगों को कह रहा है, वाज़ह तौर पर आ गया इल्म कुरान हदीस के जरिए, खबरदार किसी भी मामले में कोई ख्वाहिशात की चीज ऐजाद करता है तो उसकी इत्तबा नहीं करना। इसी में से एक है, हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ा शिर्क का अड्डा है अजमेर, नऊज़ बिल्लाह, बुरा मत मानिए, इसी महीने की है वाउस मेला, जहां जन्नती दरवाजा, जहां कहा जाता है कि मदीना से, जिसके बारे में कहा जाता है तीन मर्तबा कोई चले जाए तो हज का सवाब, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अजमेर के बारे में, इसी महीने के आखिरी तारीखों में वहां पर मेला होता है। और इसी महीने में एक और जो ईसाइयों का सबसे बड़ा त्योहार है आज के दौर में, जिसको ईद उब यौम आशिका या वैलेंटाइन डे कहा जाता है, इसी महीने की 14 फरवरी को किया जाता है। लेकिन अफसोस, हमारे नौजवान भी उसके अंदर बड़े कसरत से शामिल होते हैं और समझते हम मुसलमान हैं। रब कहता है इस चीज में जो शामिल होता है, वला इन तबअत अहवाहुम, वला इन तबअत अहवाहुम बादा मा जाअक मिन अल इल्म, वला इन तबअत, सूरह रब उठाकर देख लो, अगर तुमने इन ख्वाहिश परस्तों की इत्तेबा की, पैरवी की, इनके नक्शे कदम पर चले, इनके रसूम में शामिल हुए, इनके मामलात में दखल अंदाजी की, बाद मा जाअका मिनल इल्म आ जा रहा है, मालक मिनल्लाह वली वला नसीर, तो अल्लाह के अज़ाबों में तुमको घेर दिया जाएगा, मालक मिनल्लाह वली वला नसीर। तो सुन लो, जब अल्लाह ताला मुसल्लत कर देगा तुम्हारे ऊपर अज़ाब, तो उस वक्त तुम्हारा कोई हिमायती, कोई हमदर्द नहीं मिलेगा, कोई मददगार नहीं मिलेगा। आज उसका नजारा हम दुनिया में कर रहे हैं दोस्तों। ये इनका बड़ा त्योहार, तीन त्योहारों का मजमुआ है, जो बुत परस्तों के एक बड़ी ईद है, तीन त्योहारों के इख्तिसार के साथ। एक तो उनका अकीदा है यूनु देवी जो है, जो मोहब्बत की देवी और शादी की देवी और पूरे देवियों की देवी यूनु को ये मानते हैं ईसाई। उनका अकीदा यह है कि वो 14 फरवरी को पैदा हुई है, तो उसके नाम पे ये।
और दूसरे रोमा शहर जो आबाद हुआ। ईसाइयों का अकीदा यह है कि लेसिविस और लोमियस जो है ये दोनों भाई थे और इन दोनों ने शहर को आबाद किया रोमा के, और इन दोनों को दूध पिलाने वाली एक भेड़िया मादा थी, और आज भी रोमा शहर में पुतला बना हुआ है। एक भेड़िया जानवर मादा दो बच्चों को मोहब्बत कर रही है और दूध पिला रही है। तो इस भेड़िया जो मादा जिसने दोनों भाइयों को जो उनके अकीदे के मुआफिक को रोमा शहर को आबाद किया, दूध पिलाया था, उनके नाम पर यह त्योहार मनाया जाता है वैलेंटाइन डे। ये दूसरा त्योहार है ईसाइयों का। और तीसरा यह है कि जब रोमानी बादशाह ने एक बार कहा तैयारी करो फौज और लड़ने चलना है, तो देखे कोई तैयारी नहीं हो रहा, कोई निकलने के लिए तैयार नहीं। वो परेशान होकर तहकीक करा आखिर वजह क्या है, तो पता ये चला कि कोई शख्स अपनी बीवी बच्चों को ऐशो आराम की जिंदगी को छोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं, लड़ने के लिए तैयार नहीं। बादशाह का कानून नाफिज कर दिया, आज के बाद कोई मर्द शादी नहीं करेगा, कानून नाफिज हो गया। अब एक पादरी था जिसका नाम वैलेंटाइन था, ये शख्स चुपके चुपके लोगों की शादियां कराना शुरू किया। आहिस्ते आहिस्ते बादशाह को मालूम हुआ, वो गिरफ्तार करा के कैद कैदी बना दिया। अब कैद में रहते रहते जेलर की जो बेटी थी उसका इश्क और मोहब्बत का मामला शुरू हो गया, दोनों में मोहब्बत। लेकिन शादी होने से पहले पहले बादशाह ने इसको कत्ल करा दिया, मोहब्बत अधूरी रह गई। और कत्ल का जो दिन मुकर्रर हुआ वो 14 फरवरी, तो इसके नाम पर भी ईसाई लोग ये त्योहार मनाते हैं कि मोहब्बत जब अधूरी रह गई, ये मोहब्बत का देवा था, देवता था, माबूद था, इसलिए अब इसके नाम पर भी 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। ये तीन त्योहार तीनों शिर्क और कुफ्र से भरा हुआ है, और इसके अंदर किया क्या जाता है, फहाशी जिसके बारे में रब ने फरमाया वला तक्रबुल फवाहिश मा ज़हरा, जाहिरी और बातिनी जितनी फहाशी की चीज है खबरदार उनके करीब तुम ना जाना। कुरान तो ये कहता है, इसमें कार्ड मिठाई फूल सुर्ख एक दूसरे को देते हैं, कार्ड में क्या मासूम बच्चे की तस्वीर बनी रहती है, वो तीर लेकर अपने महबूबा और माशूका के दिल में चुबा रहा है, ये है कार्ड। इस तरीके से ये काम, यानी इस दिन त्योहार के नाम पर वैलेंटाइन डे के नाम पर इस उम्मत को धोखा देकर बुराइयों में, फहाशी में, बदकारी में, जिनाकारी में, अय्याशी में, शराब में लोगों को डुबाया जा रहा है, जिसको खत्म करने के लिए अल्लाह ताला ने इस उम्मत को तालीम दी थी, अगर इन बुराइयों को तुम रोकते रहोगे अल्लाह की मदद तुम्हारे ऊपर रहेगी, लेकिन जिस दिन रोकना छोड़ दोगे तुम मुलव्वस हो जाओगे, अल्लाह ऐसे ऐसे किस्म के आदाब में तुमको मुलव्वस करेगा कि अब तुम्हें यहां नजात नहीं मिलेगी दोस्तों। लेकिन अफसोस है इसी महीने के अंदर ये वैलेंटाइन डे, लेकिन हमारा नौजवान याद रखना अल्लाह करा वाला इन तबाता वाम बादमा, इल्म आ गया ये काफिरों की ईद है, इल्म आ गया ये फहाशी और बदकारी की ईद है, इल्म आ गया वाज़े तौर पर ये मुशरिकों की ईद है, शिरकिया काम होता है। अब अगर इसके अंदर कोई शख्स शामिल होता है अल्लाह की कसम अपने ईमान को जाये कर रहा है, अल्लाह की कसम कुरान की मानो तो अल्लाह अज़ाब मुसल्लत करेगा और कोई उसकी मदद करने वाला नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को हर किस्म के रस्म रवाज, शिरकी के महाफिल और शिरकिया उमूर से, शिरकिया अकायद से हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और कुरान और सुन्नत के मुआफिक जिंदगी गुजारने की तौफीक रफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته